दीवाल चिनाई करने के 5 नियम अब दीवाल बनेंगी आसानी से। नंबर 1, सावल हमेशा एक ईंट से ही मिलाएं। नंबर 2, सावल बाली ईंट से धागा में ठिया बाली ईंटें मिलाएं, फिर धागा अच्छी तरह बांध दें। नंबर 3, 2 या 3 ईंट का मसाला बिछाकर ईंट रखें, ज्यादा मसाला सूख जाता है। नंबर 4, ईंट ऊपर धागा में और नीचे ईंट से मिलाकर रखें। नंबर 5, ईंटों को जुआंट काट कर रखेंगे जिससे दीवार मजबूत बनेगी।